दोस्तों गजरौला में ना हल्दीराम के पास से गुजरते हुए हमारी नजर पड़ती है एक बोर्ड पर जिसपे लिखा हुआ था मिस्टर मोमोज। तो दोस्तों हम पहुंच जाते हैं मिस्टर मोमोज कैफे पर। यहाँ आपको ना एक छोटा सा सिटिंग एरिया मिलने वाला और छोटा सा जो कैफे है ना, इसमें भैया देखो हमारे लिए रेडी कर रहे हैं। यहाँ पे पनीर वाला जो प्लेटर है ना छोटा सा, वो रेडी कर रहे हैं। इसमें पनीर वाले मोमो के पीस आने वाले, सिर्फ 6 पीस आने वाले, साथ में आने वाली है 2 चटनियां। यहाँ पे आ जाती है एक रेड चिली सॉस और दूसरी आ जाती है म्योनी। भाई यहाँ के पनीर मोमो जो है ना, मतलब साइज तो इनका काफी छोटा है, बट जब मैंने टेस्ट किया ना भाई, इनका टेस्ट तो बहुत ही ज्यादा लाजवाब लगा मुझे। भाई जो हमारी ये प्लेट है ना, इसका जो प्राइस होगा वो होगा 99। वैसे यहाँ पे जो मोमो स्टार्ट हो जाते हैं वो हो जाते हैं स्टार्ट 79 रुपी ओनली।